अगर इस मौसम में आपके बच्चे को बार बार सर्दी खांसी हो रही है तो ये नेचुरल होम रेमेडी आप ज़रूर ट्राई करें। आप अदरक और तुलसी के पत्ते को अच्छे से पीस के उसका जूस निकाल लें। अदरक और तुलसी दोनों ही एंटी माइक्रोबियल होते हैं जो बच्चों के इन्फेक्शन को फाइट करने में मदद करते हैं। दोनों के अंदर डिकंजेशन प्रॉपर्टी होती है जो गले में सूजन को कम करती है। जो तुलसी है वो बलगम को निकालने में मदद करती है। और इसके साथ आप 2 चम्मच शहद ऐड करें। शहद जो होता है वो नेचुरल कफ सप्रेसेंट होता है, ये गले में इरिटेशन को कम करके नाइट कफ को कम करता है। तो ये होम रेमेडी आप 1 साल से बड़े बच्चे को दे सकते हैं। और इसके साथ अगर खांसी ज़्यादा है तो डॉक्टर को दिखा के दवाई ज़रूर लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो सारे पेरेंट्स के साथ ज़रूर शेयर करें, हमारे चैनल को फॉलो करें।